जिन्होंने पशु को सेल और परचेज करना है वो क्या करते हैं, कभी भी पशु की पूरी मिल्किंग नहीं करते। अच्छा, छोड़ देते हैं दूध थनों में। वो उसमें दूध छोड़ देगा थन में, हाँ जी, ठीक है, और वो नेक्स्ट डे निकालेगा, नेक्स्ट टाइम जब भी निकालेगा। हाँ जी। और 2-3 आते हैं, जैसे गुड़ की ओटी पिला दिया, चीनी की ओटी पिला दी, तो 2 लीटर 3 लीटर वैसे बढ़ जाता है, बढ़ जाता दूध पर डे का। एक सर, एक नए बायर को एक दिक्कत आती है, जैसे दूध देखता है पशु का, हाँ, तो 2-3 टाइम देखता है, फिर भी उसके घर जाने के बाद उसका दूध कम हो जाता है। कम कैसे हो जाता है? एक तो 2-3 टाइम देख नहीं पाते हैं, जो ये काम कर रहे हैं सेल परचेज का, हाँ जी, वो लोग मास्टर होते हैं इस चीज़ के। अच्छा जी। उसके घर जब आप जाओगे ना, हम्म, तो वो टाइमिंग का और ये सब कैलकुलेट रहता है उनका। दूध छोड़ दिया थन में, या तो आपको दूध निकालना आना चाहिए। आप जाइए उसके पास बैठिए, दूध जितना भी आप झाड़ दीजिए अपने हाथ से, अच्छा जी, ठीक है। बिल्कुल। उस दूध को मत देखिए कितना निकला, हाँ जी, अगर आपने एक्चुअल दूध निकालना है। अच्छा जी। उसके 12 घंटे बाद, 11 या 12 घंटे बाद आप सेकंड मिल्किंग में चले जाइए। अच्छा। पशु जितना दूध देता है इंटू 2 करके उसका -3 कर दो आप। अच्छा जी, हाँ, वो एक्चुअल दूध का पशु है। मतलब उसने फर्स्ट टाइम निकाला वो, दूसरी बार उसने निकाला वो, उसको प्लस करके -3। आप पहले बार पशु को खरीदने गए, हाँ जी, आप चले गए, मिल्किंग का टाइम हो गया, हाँ जी, आप खुद बैठिए, उसकी मिल्किंग कर दिए, पूरी की पूरा उसका मिल्क लेट डाउन हो गया, आपने अच्छे से निकाल लिया, देख लिया। हाँ जी, उसको छोड़ दीजिए, उसको अगले को टाइम दे दो कि मैं 12 घंटे बाद या 11 घंटे बाद फिर आऊँगा। दूध सेकंड मिल्किंग के लिए मैं आऊँगा। हाँ जी, उस बाल्टी में मान लो टाइम का आप देख रहे हो 15 लीटर दूध है, तो आपने कैलकुलेशन एक अजम्पशन कर लेता है कि ये भाई 30-35 लीटर की है, हाँ जी, हाँ जी, पर वो गलत है। हाँ जी, जब आप 12 घंटे बाद उसकी मिल्किंग करने जाओगे ना, हाँ जी, तो 15 लीटर की जगह उसके अंदर 10-12 लीटर दूध मिलेगा मुश्किल से। हाँ जी, 10 ही मिलेगा, 12 भी नहीं मिलता अच्छा जी, एक्चुअल पशु का। वो एक्चुअल दूध है उस पशु का, हाँ जी, तो वो एक टाइम का दूध है। तो उसको इंटू 2 किया। जिन्होंने पशु को सेल और परचेज करना है वो क्या करते हैं, कभी भी पशु की पूरी मिल्किंग नहीं करते। अच्छा, छोड़ देते हैं दूध थनों में। वो उसमें दूध छोड़ देगा थन में, हाँ जी, ठीक है, और वो नेक्स्ट डे निकालेगा, नेक्स्ट टाइम जब भी निकालेगा। हाँ जी, और 2-3 आते हैं, जैसे गुड़ की ओटी पिला दिया, चीनी की ओटी पिला दी, तो 2 लीटर 3 लीटर वैसे बढ़ जाता है, बढ़ जाता दूध। पर डे का। अच्छा, तो धंधा करने वाला है, आप एनाबोलाइट लिया वो आधा लीटर पिला दो, आप वैसे ही 1.5 से 2 लीटर दूध टाइम का फालतू निकला है। अच्छा जी, तो वो लोग प्रोफेशनल है, वो लोग करते हैं ये चीज़ें। जिसका धंधा है ये सेल परचेज का। सेल परचेज का, उसने करना है। अच्छा जी, हाँ, तो ये होता है। तो लोग बोलते हैं कि आप 3 टाइम मिल्किंग करके देखिए, हाँ हाँ, पर अगर आप 3 टाइम की जगह 4 टाइम मिल्किंग कर लो, अगर मिल्किंग करने वाला वो बंदा बैठा है ना, कौन, पशु का मालिक, बेचने वाला, हाँ जी, तो गड़बड़ मिलेगी वो। अच्छा जी, हाँ, मतलब खुद ही निकाले अपने हाथ से दूध। हाँ, खुद निकाले पूरा, मतलब निकालने के बाद उसको देखे कि हाँ कंप्लीट दूध निकला है, बचा तो नहीं है। हाँ जी, हाँ, फिर भी मतलब 2 लीटर का वेरिएशन तो मिलेगा आपको। तब मैं बोल रहा हूँ 3 लीटर लगा के चलिए आप। 3 लीटर माइनस करो। हाँ, माइनस करो उसको, क्योंकि उस टाइम वो गुड़ दिया, ओटी दिया होगा, या इस टाइप का कोई भी, हाँ जी, हाँ जी, कोई भी उसने ग्लूकोज टाइप का जो प्रोसेसर आते हैं आजकल, एनाबोलाइट और ये एनर्जी टाइप के, वो दे देते हैं वो लोग। हाँ जी, हाँ जी, तो उससे दूध बढ़ जाता है, पर अच्छा। डे का 3 लीटर लगा लो, 2 लीटर तो बढ़े ही बढ़ेगा। बढ़ जाएगा। तो वो लोग करते हैं ऐसा। मतलब यहाँ पे किसान ज़्यादा मार में आता है, नया फार्मर। हाँ, फिर उसको फीड की जानकारी नहीं ना, जानकारी नहीं है बिल्कुल। फीड की उसको जानकारी नहीं है। वहाँ कुछ खिला रहा था, उसका फीड चेंज हुआ, क्लाइमेट चेंज हुआ, कुछ ट्रांसपोर्टेशन में थोड़ी उसको तकलीफ हुई है, तो वो सारी रिकवरी आते आते फिर आने के बाद फीड चेंज हो गया, हाँ फीड जी। भी चेंज हो गया, बिल्कुल बिल्कुल। फिर वो दूध पूरा नहीं देता है। बिल्कुल। अच्छा, पशु एक बार दूध से टूट जाता है ना, हाँ जी। उसको वापस लाने में तो कोई एक्सपीरियंस वाला बंदा है ना, हाँ तो जी। कर सकता है। नया बंदा मार खाता है वहीं पे, अच्छा जी। ये कहानी है।